भैया उसको देखे ना थोड़ी। हाँ अस्पताल में इस समय मामूली सर्दी खांसी होने पर भी मरीज आ रहे हैं। भीड़ का दबाव है, भीड़ बल्कि ज़्यादा है, जबकि भीड़ एकत्रित नहीं होना चाहिए, लेकिन हमारी मजबूरी है, हम अस्पताल चला रहे हैं, हम किसी को मना नहीं कर सकते। और पर्ची बनाने में भीड़ है, रजिस्ट्रेशन में, ओपीडी में डॉक्टरों के बाहर कतारें हैं, दवा वितरण में जहाँ वहाँ कतारें हैं, तो सब जगह भीड़ है। अब इसमें सावधानी ये बरतें कि भाई छींकते समय हाथ मुंह में रखें बजाय पंजा हाथ में रखने के। और यदि बुखार उखार हो, सर्दी खांसी, बलगम, ये सब लक्षणों, सांस फूल रही हो तो वो संदिग्ध की श्रेणी में आता है। नहीं तो ये तो इस समय कॉमन कोल्ड चल रहा है, वायरल वैसे ही चल रहा है, हर कोई भ्रमित है और उसको डर लग रहा है। ये मीडिया का ही काम है कि लोगों का भय दूर करे। जब तक ये 4 लक्षण ना हो, उसकी ऑक्सीजन कम ना हो, नॉर्मली ऑक्सीजन 95 के ऊपर रहती है, हम लोग 92 के नीचे हो तो उसको ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है। या सांस फूल रही हो, बुखार हो, खांसी हो, बलगम हो, ये सब लक्षण हो, तब वो ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है। और जब ऑक्सीजन 88 के ऊपर कम जाती है तो उसको फिर मेडिकल कॉलेज भेज जाने का प्रावधान है, वो भी कुछ और उसको प्रॉब्लम होती है। लेकिन लोगों में भय काफ़ी व्याप्त है, इसको धीरे धीरे जन जागरूकता से आप लोग के माध्यम से दूर किया जाएगा, एक अच्छी संदेश रहेगा।